जी, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। हाँ जी, तो मैं आपके लिए लाई हूँ आज हर किस्म की खांसी का मुजरिब इलाज, जो कि आपके बहुत कम पैसों में आपका ये इलाज जो आप मेरे वीडियो को वॉच करते हैं एंड तक फॉलो करेंगे, तो मैं यकीन से कहती हूँ और इस बात की गारंटी देती हूँ कि आपके जो मिनट्स आपने मेरी वीडियो देखने में लगाए होंगे, वो आपके रायगा नहीं जाएँगे। तो मैं आपको बताती हूँ ये हमने कैसे जो है उसका खाँसी का इलाज करने में जो दवा बनानी है वो कैसे बनानी है, मैं आपको अज्ज़ा बताती हूँ। हाँ जी, तो हमें अज्ज़ा में चाहिए होगा काकड़ा सिंगी। काकड़ा सिंगी जो है वो जो है हमें पंसार स्टोर से आप जहाँ से भी कोई भी पंसार स्टोर हो उधर से इजीली काकड़ा सिंगी जो है वो मिल जाता है। हाँ जी, तो काकड़ा सिंगी को क्या करना है, इसको चाकू की नोक से खूब रगड़ के साफ करना है। सही हो गया। हाँ जी, हमने काकड़ा सिंगी को चाकू की नोक से खूब रगड़ कर साफ करना है। हाँ जी, तो और उसके बाद हमने इसका बारीक सफ़ोफ बनाना है। लें जी, आपने बस इतना सा काम करना है, काकड़ा सिंगी की मदद से ही हमारी जो होगी खाँसी उसका इलाज है। तो हमने इतना सा काम करना है, उसके बाद अब मैं आपको बताती हूँ खुराक। हाँ जी, इसकी खुराक है जो ये सफ़ोफ 1 माशा 1 तोला नीम गरम शहद में मिलाकर सोखते वक़्त हमने जो है वो चटाना है। ये सफ़ोफ 1 माशा 1 तोला नीम गरम शहद में मिलाकर सोते वक़्त शहद जो है वो आपने नीम गरम कर लेना है और उसमें जो है वो 1 तोला सौंफ इसका माशा और 1 तोला जो होगा एक ए, ए, ये 1 माशा और 1 तोला जो होगा ये सौंफ आपने ना सोते वक्त जो है वो आपने चटाना है जिसको भी खांसी है। हाँ जी, ये हर किस्म की खांसी का तजुर्बा शुदा नफ़ा बख्श इलाज है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।
हाँ जी, तो मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड थैंक यू सो मच।